चल रहे हैं धीरे धीरे टेक ऑफ करने की। और एयरक्राफ्ट हमारा सिर्फ टैक्सी करे जा रहा है, पता नहीं कौन से रनवे पे जाएगा भाई। Cover crew, take off for Chanel 1. पता नहीं भाई, कश्मीरी की छोड़ कर आएगा क्या आज ये। गॉड, दिस इज़ द रनवे। सी गाइस, इस रनवे से हम टेक ऑफ करेंगे। अब टेक ऑफ का नंबर आ चुका है हमारा। हिप्रो IGI एयरपोर्ट है। और हम ये टेक ऑफ करने के लिए रेडी। हमारा प्लेन टेक ऑफ कर रहा है, रफ्तार पकड़ ली है। एयरक्राफ्ट है। बहुत तेज जा रहा है। स्पीड तो बहुत तेज है। ओह माय गॉड, मुझे इसकी ताकत का एहसास लग रहा है प्लेन की, कितनी रफ्तार से चल रहा है। वाह हमने टेक ऑफ कर लिया। दिस इज द टेक ऑफ। ओह माय गॉड, अमेजिंग। पूरी IGI एयरपोर्ट का नज़ारा देखिए कैसा है। ओह माय गॉड, पेट में गुदगुदी हो रही है। और बाप रे, माय गॉड, लुक एट द व्यू गाइस।